सूर्योदय के आभा में नहाया हुआ जंगल जीवन से लबालब था। हजारों पेड़ों के झुरमुट में छुपी छोटी सी नीली चिड़िया सुधा सुबह का गीत गा रही थी। उसकी आवाज छोटी थी, मगर उसमें इतना साहस छिपी थी कि आसमान छू लेना चाहती थी। सुधा को वह भयावह रात बखूब याद थी, जब एक तूफान में सब कुछ तहस नहस कर दिया था। उसकी माँ से बिछड़कर डरी और सहमी छोटी सुधा ने अकेले आसमान छान मारा था। अंत में थककर वह गिर पड़ी, तो एक बूढ़े आदमी ने उसे पनाह दी थी। उसी ने सुधा को सिखाया था कि डर से नहीं, हिम्मत से जीना होता है। उस दिन सुधा के नन्हे दिल में साहस का बीज बोया गया, जो धीरे धीरे एक विशाल वृक्ष बनने लगा। और सुधा हिम्मत से निडर होकर बेफिक्र जीने लगी। एक सुबह चिड़ियों के बीच हड़कंप मचा। एक जहरीली नागिन उनके पेड़ के आसपास मंडरा रही थी। उसे देखकर सभी चिड़िया की रूह कांप रही थी। कुछ तो तुरंत उड़ गए थे, कुछ खौफ से सिकुड़ कर रह गए। तभी वहां सुधा आई। वह नागिन को देखकर डरी नहीं। सुधा ने देखा सभी चिड़िया नागिन को देखकर परेशान हैं। तभी सुधा ने नागिन से प्रार्थना की और कहा, आपको देखकर सभी पक्षी डर रहे हैं। उन्हें लगता है आप उनको नुकसान पहुंचाएंगे। मेरी आपसे यह विनती है कि कृपा आप जंगल की दूसरी ओर चली जाएं। तभी ये पक्षी खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे और स्वतंत्र घूमेंगे। नागिन ने सुधा से कहा, मैं तुम्हारे साहस से प्रभावित हूँ। मैं अभी यहाँ से चली जाती हूँ। मेरा ये आशीर्वाद है कि तुम बहुत आगे जाओगी और नाम कमाओगी। इतना कहकर नागिन जंगल की दूसरी ओर चल पड़ी। सुधा की बहादुरी देख सभी चिड़िया प्रभावित हुए और सुधा को बहुत धन्यवाद दिया। सुधा ने अपनी हिम्मत को बताते हुए दूसरों पक्षियों को भी प्रेरित किया। पर ये अभी शुरुआत थी। सुधा के छोटे से दिल में बड़े बड़े सपने और साहस का ज्वाला धधक रही थी। कुछ दिनों बाद सुधा जंगल के किनारे उड़ रही थी। तभी उसने एक तड़पती आवाज़ सुनी। वह आगे बढ़ी तो उसने देखा कि दो बच्चे एक चिड़िया को परेशान कर रहे थे। सुधा तुरंत उनके पास गई और जोर जोर से चह चहा कर उन्हें डराने लगी। बच्चे डर गए कि कहीं चिड़िया उन्हें नुकसान न पहुंचा दे, और वे डरकर वहां से भाग गए। चिड़िया डर गई थी। सुधा ने उसे समझा बुझाकर उसके माँ के पास ले गई। चिड़िया के माता पिता ने सुधा का शुक्रिया अदा किया और उसे अपना आशीर्वाद भी दिया। सुधा की बहादुरी और उसकी उदारता से जंगल के सभी पक्षी बहुत प्रभावित और प्रसन्न थे। एक बार सुधा ने एक बंदर को झरने में डूबने से बचाया था। दूसरी बार एक भूखी चिड़िया को खाना खिलाया था। जंगल के सभी पक्षी उसे बहादुर सुधा के नाम से पुकारने लगे थे। सुधा की ये ख्याति एक दिन एक गांव के मुखिया तक पहुंची। उसने भी सुधा की कहानियां सुनी। मुखिया के घर से कुछ चालाक चोर ने कीमती जेवर और कंगन चुरा लिए थे। मुखिया ने सुधा को बुलाया और सारी बात बताई। सुधा ने निरीक्षण करना शुरू किया और मुखिया के घर के आसपास छानबीन करने लगी। आखिरकार सुधा ने चोरों का पता लगा ही लिया। चोर पास के ही जंगल में जेवर लिए छुपे बैठे थे। चोर को पकड़ लिया गया और मुखिया के कंगन और जेवर वापस मिल गए। मुखिया ने दिल से सुधा का धन्यवाद किया। ऐसे ही सुधा अपनी बहादुरी और जज्बे से सबकी मदद करती रही। वह छोटी सी चिड़िया न सिर्फ खुद बल्कि पूरे जंगल की रक्षक बन गई। उसने साबित कर दिया था कि साहस किसी के आकार पर नहीं, बल्कि
दिल के हौसले पर निर्भर करता है। सुधा की कहानी न सिर्फ जंगल के जानवरों बल्कि इंसानों को भी यह सीख देती है कि दिल में हिम्मत, जज्बा और बहादुरी हो तो हर मुश्किल आसान होती है। अगर आप लोगों को हमारी ये प्यारी सी सुधा की कहानी पसंद आई हो तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हम अपने चैनल पे ऐसी ही प्यारी प्यारी सी कहानियाँ लाते ही रहते हैं, तो ऐसी ही कहानियों के लिए हमारे चैनल स्टोरीज़ आरवी को सब्सक्राइब ज़रूर करें।